भारत में ऐसे कई मंदिर हैं जो चमत्कारी और रहस्यमयी माने जाते हैं। यहाँ तक कि कई मंदिरों पर तो वैज्ञानिकों द्वारा तमाम शोधों के बावजूद इनके रहस्यों का पता तक नहीं चल सका। ऐसे में आज हम आपको एक ऐसे ही शिव मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर रहस्यमयी कहे तो गलत नहीं होगा, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर में मौजूद पत्थरों को थपथपाने पर डमरू जैसी आवाज आती है। नमस्कार, मैं हूं रणधीर और आप देख रहे हैं अध्यात्म इंडिया। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल अध्यात्म इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की भी कर लीजिए, ताकि इस तरह के खास लेटेस्ट वीडियो आपको देखने और सुनने को मिलती रहे। दरअसल इस शिव मंदिर के बारे में दावा किया जाता है कि यह एशिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर है। यह मंदिर हिमाचल प्रदेश के सोलन में स्थित है, जिसे जटोली शिव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। दक्षिण द्रविड़ शैली में बने इस मंदिर की ऊंचाई लगभग 111 फुट है। मंदिर का भवन निर्माण कला का एक बेजोड़ नमूना है जो देखते ही बनता है। इस मंदिर में मौजूद पत्थरों को थपथपाने पर आने वाली डमरू जैसी आवाज के संबंध में लोगों का मानना है कि ये भगवान शिव की मौजूदगी को दर्शाता है। यही वजह है कि भोलेनाथ के इस दर पर आने से कभी कोई खाली हाथ नहीं लौटता। उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती है। मंदिर की खूबसूरती और कलात्मकता को देखकर हर कोई आश्चर्यचकित रह जाता है। मान्यता के अनुसार पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ आए थे और कुछ समय के लिए रहे थे। बाद में 1950 के दशक में स्वामी कृष्णानंद परमहंस नाम के एक बाबा यहाँ आए, जिनके मार्गदर्शन और दिशा निर्देश पर ही जटोली शिव मंदिर का निर्माण कार्य शुरू हुआ। साल 1974 में उन्होंने ही इस मंदिर की नींव रखी थी। हालांकि 1983 में उन्होंने समाधि ले ली, लेकिन मंदिर का निर्माण कार्य रुका नहीं, बल्कि इसका कार्य मंदिर प्रबंधन कमेटी देखने लगी। इस मंदिर को पूरी तरह तैयार होने में करीब 39 साल का समय लगा। करोड़ों रुपए की लागत से बने इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि इसका निर्माण देश विदेश के श्रद्धालुओं द्वारा दिए गए दान के पैसों से हुआ है। यही वजह है कि इसे बनने में 3 दशक से भी ज्यादा का समय लगा। इस मंदिर में हर तरफ विभिन्न देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित है, जबकि मंदिर के अंदर स्फटिक मणि शिवलिंग स्थापित है। इसके अलावा यहाँ भगवान शिव और माता पार्वती की मूर्तियां भी स्थापित की गई है। वही मंदिर के ऊपरी छोर पर 11 फुट ऊंचा एक विशाल सोने का कलश भी स्थापित है, जो इसे बेहद ही खास बना देता है।